तो इस वॉशिंग मशीन को आप अपने घर मँगवा लिए। वैसे यही नहीं, इस तरीके की काफ़ी वॉशिंग मशीन है, जो यानी कि वाईफ़ाई से चलेंगी। यानी कि आप अपने फ़ोन से इसको पूरा तरीके से मैनेज कर सकते हैं। यानी कि आप किसी भी रूम में हो सकते हैं, वाईफ़ाई के थ्रू, अपने फ़ोन के थ्रू इसमें हर चीज़ यानी कि मैनेज कर सकते हैं और 10 साल की वारंटी है। 10 साल तक आपको इसमें वारंटी देखने को मिल रही है और 2x पावर है स्ट्रीम का भी, और 9 यानी कि मोड आपको मिलेंगे। तो वाईफ़ाई वाली जितनी भी हैं वॉशिंग मशीन मैंने डिस्प्ले पे ऐड कर दी हैं, बस आप क्लिक करिए, जाके इसको बाय कर लीजिए। सारे ब्रांड की मिल जाएँगी और बहुत ज़बरदस्त है, ख़ासकर ये ब्रांड जो मैं दिखा रहा हूँ ये तो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, आईएफबी।